أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. دنیا میں ہر زبان میں ایک لفظ ایسا ہے جو سب سے زیادہ بولا جاتا ہے, سب سے زیادہ برتا جاتا ہے, سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے, وہ کون سا لفظ ہے؟ اردو میں میں, انگریزی میں آئی, یک حرفی, ایک حرف پہ مشتمل ایک لفظ آئی. غور کریں یہ کس کی طرف اشارہ ہے. یہ آئی جو ہے, جب میں کہتا ہوں آئی ایم, میں ہوں, یہ میں ہوں کیا ہے؟ اب آپ مجھ سے پوچھتے ہیں جی آپ کون ہیں, میں آپ کو اپنا نام بتاؤں گا. آپ کہیں گے جی, آپ مطمئن ہو جائیں گے بس اس کا نام مقصود ہے تو بس کافی, زید, عمر, بکر, جو بھی ہے. اگر آپ زیادہ تحقیق کریں گے تو آپ پوچھیں گے کہاں رہتے ہو, آپ کون ہیں. ہمارے پاس یہ تین سوال ہیں, معاشرہ ہمیں ان تین سوالوں کے کیا جواب سکھاتا ہے بچے کو. بچہ پہلی دفعہ پوچھتا ہے میں کون ہوں, ہم اسے کیا کہتے ہیں کہ تم میرے بیٹے ہو. ماں سے پوچھتا ہے, ماں کہتی ہے تم میرے بیٹے ہو. بھائی پوچھتا ہے, وہ بھائی سے, بھائی میں کون ہوں, وہ کہتا ہے نہیں تو میرا سوال. یعنی اس بچے کے ذہن سے سوچ کے دیکھیں ذرا, بچے کو ہم نے کہاں سے مس گائیڈ کیا, اسے رشتوں کے, تمہارا نام یہ ہے لہذا تم یہ ہو, پھر تم مسلمان ہو, تم عیسائی ہو, تم سکھ ہو, تم ہندو ہو, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہ ہم نے اس کے نام میں یہ ٹیگ لگا دیا اس کا. وہ کہہ رہا ہے میں کون ہوں, میں کیا ہوں. دو سوال ہیں, یہ ہر بندے کے ذہن میں, ذرا آپ اپنے بچپن کی طرف جائیں, ہر بندے کو یہ بات ذہن میں آتی ہے کہ جی میں کون ہوں, میں کون ہوں, میں کہاں سے آیا ہوں, میں کیوں آیا ہوں, میں کیوں ہوں یہاں. یہ سوال آتے ہیں یا نہیں ذہن میں, ان کا جواب کیا ہے؟ دیکھیں نا, ہم ظاہری وضاحت, ظاہری شکل و صورت کا نام میں رکھا ہوا ہے ہم نے. وہ جو اندر ہے, جو اصل میں میں ہے, میں بول رہا ہوں نا, تو یہ بولنا میرے ہونٹوں کا, میں یہ کیوں نہیں کہہ رہا میرے ہونٹ بول رہے. غور کریں, آپ یہ نہیں کہتے کہ میرے کان سن رہے, آپ کہتے ہیں, یہ نہیں کہتے میری آنکھیں دیکھ رہی, آپ کہتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں. نوٹ کریں ذرا اس بات, یہ میں کیا چیز ہے؟ ہمارے یہاں صوفیاء کرام نے میں کو ختم کرو اور ساتھ میں کہا کہ وہ دانہ خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے. گل و گلزار کیسے ہوتا ہے, کیوں ہوتا ہے, یہ ایک علیحدہ سٹوری ہے, اسے رہنے دیں. دیکھیں نا, جب کھانا میں نے کھایا, میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ کھانا میری بیوی نے کھایا, یا میں کسی اور کا نام نہیں لے سکتا, کیا کہوں گا کہ کھانا میں نے کھایا. یہ میں کون ہے؟ یہ ذات ہے, یہ میں میری ذات ہے. یہ وہ والی ذات نہیں وہ جو ذات پات ہوتی ہے, یہ وہ اس قسم کی ذاتوں سے نہیں. ہمارے ہاں ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ ہم ایک ایک لفظ میں کئی کئی مطلب بھرے ہوئے ہیں. اب میں ذات کا لفظ بولا تو میرے ذہن میں آیا کوئی راجپوت ہے, تو کوئی چودھری ہے, تو کوئی چمار ہے, تو یہ ہمارے ہاں ذاتیں ہیں, کوئی موچی ہے, تو کوئی ترخان ہے. نہیں, یہ ذات پات کی بات نہیں ہو رہی. ذات یعنی مائی پرسنل بینگ, یہ جو میں پرسنل بینگ. اب بچے نے سوال پوچھا میں کون ہوں, ہم نے اس کو کیا جواب دیا کہ تم ہمیں کہیں پڑھے ملے تھے, ہم تمہیں ہسپتال سے لائے تھے, تم ہمیں کوڑے سے ملے تھے, یا کہیں کوئی سارس جو تھا وہ اڑتا ہوا آیا اور تمہیں ہماری گود میں پھینک کے چلا گیا. یہ ہم نے شروع سے بچوں کو کنفیوز کیا ہوا. نتیجہ کوئی بندہ غور و فکر کرنے والا دنیا میں دستیاب ہی نہیں ہے, کیونکہ اس کو کسی نے پٹری پہ ڈالا ہی نہیں ہے کہ تم کون ہو, یہ تم کون ہو. اس کا جواب اس کو اگر ہم بتا دیتے کہ تم ایک ذات ہو, اور یہ ذات, ماں اسے کہتی تم میری ذات کا ایک حصہ ہو, میں نے تمہیں تخلیق کیا ہے. پھر وہ پوچھتا آپ کو کس نے تخلیق کیا, تو وہ کہتی میری اماں نے.
करते करते बात पीछे जाते जाते अम्मा हवा तक जाती, तो बच्चा पूछता कि अम्मा हवा को किसने तख्लीक किया। और करें, अगर आप खुद को उस बच्चे की जगह रख के पूछे और माँ इसको हकीकत बता रही है ना, तो बच्चा क्या कहेगा कि अम्मा हवा को किसने बनाया और क्यों बनाया? आदम को, बाबा आदम को क्यों, किसने बनाया? तो आप कहते हैं अल्लाह मियां ने बनाया। अब सवाल पूछेगा अल्लाह मियां कौन है? अब यहां पे हमें क्लियर कट एक जवाब देना चाहिए। अल्लाह वो जात है जो जाते मुतलक है, जो एब्सोल्यूट है, जो मुकम्मल है, जो पूरी हर तरह से मुकम्मल जात उसकी है। उसने अपनी जात में से नफख्तो फी है मिनर रूही, कुछ रूह में से फूंक दिया और वो मेरी जात बन गई, आपकी जात बन गई। हर फर्द आगे दूसरे की, यानी वो उसका तरीका ये अल्लाह ने बनाया कि एक पूरी नौ बनाई, नौ आगे अपने अफराद को ट्रांसफर कर रही है अपनी जात। अब जात क्या है? हजूर कलंदर बाब औलिया ने इसकी क्या शरह की है। उन्होंने एक फरमाया कि जात लाशुमार हरकात का मजमू है और लाशुमार हरकात को जन्म देती है। अब ये जो मैं है ना, ये सारी हरकतें इस मैं की हैं। मैंने अपने पीर मुर्शिद से पूछा कि मैं को कैसे ख़त्म करूं, तो उन्होंने यही जवाब दिया कि मैं को कैसे ख़त्म किया जा सकता, कि जब खाना मैंने खाया तो मैं यही कहूंगा ना कि खाना मैंने खाया, ये तो नहीं कहूंगा कि खाना आपने खाया। तो मेरे जहन में वो जो बात थी वो आ गई, तो मैंने पूछा भी नहीं, उन्होंने खुद ही आगे उन्होंने फरमाया कि अनानियत नहीं होनी चाहिए, अना नहीं ख़त्म हो सकती, अना मैं, अना की लहरें, ये मैं जो सोचती है वो सारा बातनी रुख है हमारा, ये हमारा जाहरी रुख है, हम जाहिर पे रुक जाते हैं, हमने जाहरी रुख को आइडेंटिफिकेशन बनाया हुआ है जात की। जात हर चीज के दो रुख है ना, एक जाहरी रुख है और एक उसका बातनी रुख है। कोई भी चीज ले आप, पानी है, पानी देखने में क्या नजर आता है, एक माया, एक उसका बातनी रुख क्या है। अब यहां आके लोग कंफ्यूज हो जाते, बातनी रुख उसकी पानी की खसूसियात हैं, बातनी रुख से मुराद है उसकी सिफात, पानी में क्या खसूसियात हैं, क्या सिफात हैं, उन सिफात का नाम है जात, उन सिफात के मजमूए का नाम है जात। वो सिफात बाशऊर हैं, उन्हें पता है हमें खुद को कैसे पोर्ट्रे करना है, कैसे डिस्प्ले करना है, कैसे प्रोजेक्ट करना है। ये सिफात किसकी है? ये सिफात अल्लाह की है। उसने ये क्यों किया सवाल? अब ये बहुत बड़ा सवाल है। तमाम अंबिया कराम ने, तमाम औलिया अफजाम ने, तमाम अल्लाह वालों ने इसी बात को बड़ी वजाहत से बयान किया, लेकिन हमारी नहीं पहुंचते हम। वो सामने की बात कह रहे हैं कि तुम हजूर अलैहिस्सलाम का इरशाद आली मुकाम है, मन अरफा नफ्सहू फकत अरफा रब्बहू, जिसने खुद को जाना सिर्फ वो फकत जान सकता है अल्लाह को। क्या कहा कि तुम अपनी जात को पहचानो, हम अपने शऊर को, हम अपने जहन को अपनी जात मान लेते हैं। ये शऊर, ये सारे दिमाग, ये जहन, ये सब क्या है? ये जात के बॉडी पार्ट्स हैं। देखिए ना, आपका एक जाहरी जिस्म है, आपका चेहरा है, आपका सर है, आपका बाजू है, आपकी टांगे हैं, ये सारे बॉडी पार्ट्स हैं, ये मिलकर आपका पूरा एक वजूद बन रहा है। इसी तरह जात में जहन भी आ गया, शऊर भी आ गया, फिर शऊर के दर्जे भी आ गए, ये सब सिफात का डिस्प्ले है। अल्लाह ने ये चाहा, अब क्यों बनाया, ये बहुत जरूरी है। अल्लाह ने इसलिए बनाया कि अल्लाह तबारक व ताला ने कहा कि मैं छुपा हुआ खजाना था, यानी
मैंने चाहा कि कोई मुझे सराहे, तो मैंने मखलूक को मोहब्बत के साथ तख्लीक किया। मैंने लफ्ज इरफान नहीं इस्तेमाल किया, सराहा कहा। जरा इस पे गौर कीजिए, हर सिफत एप्रिसिएशन चाहती है, हर चीज अपनी एप्रिसिएशन चाहती है, अपना एक्नॉलेजमेंट चाहती है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी जात को किससे अप्रिशिएट कराना था, वहां था कौन? कोई भी नहीं। तो अल्लाह ने एक मखलूक को ये जहन अता किया, ये अपनी सिफात अपनी सलाहियतें उसको का अक्स उसमें मुंतकिल कर दिया। इसको सूफिया कराम ने कहा कि हम अल्लाह की तजल्ली की जात की तजल्ली का एक नुक्ता है। साफ तो कहा उन्होंने, लेकिन हमें कब समझ आई? हम पता नहीं तजल्ली किसको ढूंढ रहे हैं। भाई मैं, ये लफ्ज मैं जो है, सारे आमाल और अफाल इसी मैं से सादर हो रहे हैं, इसी को सदर कहा है कुरान में, यस्दुरुन्नास। लोग अपनी अपनी उसके मुताबिक, बनावट के मुताबिक सॉर्ट आउट कर दिए जाएंगे। ये जो बात है कि मैं क्या है, मैं मेरी अना है, मेरा, इसी को नफ्स कहा है, इसी को जात कहा है, इसी को मैं कहा है, इसी को अंग्रेजी में आई कह के या उर्दू में मैं कह के हम बोलते हैं, मैं बोल रहा हूं। मैं अल्लाह की जात की तजल्ली का एक नुक्ता हूं। अब अगर मैं हिसाब लगाता हूं कि अगर मेरी माँ ने मुझे बचपन में ये दर्स दिया होता, तो मैं अपना सफर इतना लेट ना शुरू करता। अगर हम अपने बच्चों को ये बताने बैठ जाए, ये पहले तो खुद समझे ना कि ये जो मैं, मेरे अंदर जो बोल रहा है यही मैं है, और ये इसे टेक्निकली हजूर कलंदर बाबौलिया ने जाते अमर कहा है। एक जाते मुतलक है, एक जाते अमर है। जाते मुतलक एब्सोल्यूट, और जाते अमर जो उस जात का काम करे, जिस उस जात ने, जाते मुतलक ने अपने किसी काम के लिए उसको वजूद बख्शा, उस वजूद बख्शने में उसकी तख्लीकी सलाहियतें हैं। बाकी सारी सिफात, रबूबियत है, रहीमी है, रहमानियत है, ये सारी सिफात का अक्स इंसान में मुंतकिल कर दिया। इंसान है कि वो सिर्फ जाहिरी शक्ल में खोया हुआ है। आप कौन है जी? मैं मकसूद साहब। अच्छा जी, कहाँ रहते हैं जी? मैं कराची में रहता हूँ, या मैं पेशावर में रहता हूँ, या मैं लाहौर में रहता हूँ। कितना? हाँ हाँ, शऊर मुतमिन हो गया। आपने जाना कि कौन है मकसूद? आपको अंदाज़ा हुआ कि क्या सिफात हैं इसके अंदर, क्या इसकी खसूसियात हैं, इसकी शख्सियत जो है ये कैसे बनी है? नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं हमें पता। क्यों? क्योंकि हमें गौर व फिक्र की आदत नहीं है, हम सोचते नहीं हैं। कि एक जवाब मिला, हमारा जहन शांत हो जाता है। अगर आप उस जवाब का तजजिया करें, तो उससे अगला जवाब क्या बनता है? अल्टीमेटली आप एक जवाब पे अगर मुतमईन नहीं होंगे और खोजते रहेंगे, तो ये तलाश और जुस्तजू आपको कहाँ तक ले जाएगी? मफरूजा हवास से निकाल कर हकीकत।